अकाल जी, की हाल चाल है सारे का। होप तुसीं सारे वधिया होवोगे। गाइस आज तुहानूं दसना सी कि जेकर तुसीं बैंड पाइप घरे चेंज करने की कोशिश करते हो तो बैंड पाइप चेंज करने तो बाद जेकर तुसीं आह वाली सील नहीं पाउंदे इहदे विच तां इह बाद दे विच एक साउंड प्रोड्यूस करदा, इत्थों लीकेज करदा। हुण ओह लीकेज नूं आपां इहदे राहीं ठीक करांगे तां देखदे हां किवें ठीक हुंदा। बैंड खोलण लई तुहानूं 12 नंबर दा ਇਹ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਊਗਾ ਰਾਡ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਬੈਂਡ ਖੋਲਾਂਗੇ। जी गाइस ये खुल चुका अपना बैंड। हम आप कुछ गर्म होगा इसलिए आप किसी कपड़े का हल्का जिहा कटांगे तो नीचे चुकिया। हम आप आली सील पाउनी है गाइस, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਲੀਕੇਜ ਦੀ ਸਾਊਂਡ ਆ ਇਹ ਰੁਕੂਗੀ। ਤੇ ਚਲੋ ਇਹਨੂੰ ਪਾਉਣੇ ਆ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਈ ਉੱਠ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆਲੀ ਸੀਲ ਆਪਾਂ ਇਦਾਂ ਪਾਉਣੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਊਂਡ ਹੈ ਲੀਕੇਜ ਹੈ ਰੁਕ ਜੂਗੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਬੈਂਡ ਲਾਈਏ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੇਖ ਲਓ ਸੀਲ ਇਦਾਂ ਲੱਗੀ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਂਡ ਲਾ ਕੇ ਇਹ ਲੱਗ ਚੁੱਕਿਆ। जब स्टार्ट करना है लास्ट के मैंने आगे पढ़ा हुआ मेरा पूरे के बाद यार ज्यादा नहीं करते तो हुण चेक करदे आ कि साउंड हटिया या नहीं हटिया। ठंडा भी गया इसलिए चुक लाइए। साउंड आ रहा है बिल्कुल खत्म हो चुके हैं, साउंड सिर्फ इतों आ रहा। देख सकते हो साउंड बिल्कुल सही हो चुके हैं। तो चलो दस दिया हूँ सलाम सरे का। जिवें कि तुसीं गाइस देख सकते हो सारा साउंड इतों आ रहा। ये आपां कीता बैंड चेंज, कोई भी साउंड नहीं आ रहा। तो तुहानूं इहदा चलदे दा भी साउंड दिखाउने आ। अज दी वीडियो ते जे तुहानूं वीडियो चंगी लगी तो जरूर दस्सिओ, लाइक शेयर सबसक्राइब जरूर करिओ। ते बैंड भी आपां इदां ही बड़े आसानी तरीके नाल घरे ही चेंज कर सकते हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रखा जाए कि जिहड़ी बैंड दे अंदरली सील हुंदी आ ओह पाउणी बहुत जरूरी हुंदी है। जे आपां इदां ही चलाइए इंजन भी डैमेज हो सकदा। तो यही अज की वीडियो सी, होर वीडियो देखने लिए जरूर सबसक्राइब करें।